उर्दू टीचर के महजद अस्सलाम वालेकुम आज की वीडियो में हम बात करेंगे इन के हवाले से इन की तारीफ की तलाश का सफर कदर मुश्किल है इसकी जाम तारीफ मुमकिन नहीं ये सिर्फ अंग्रेजी से उर्दू में वारिद हुई अंग्रेजी में इसके लिए लाइट ऐसे की असलाह मौजूद है इस अधूरी तारीफ के बावजूद इन को दूर ऐसी पहचाना जा सकता है लेकिन शाइ्या बहुत सी वजूहत की बिना पर मजमून से मुख्तलिफ होता है मौजू के एतबार से मजमून की बहुत सी कस्में हो सकती है मसला तनकीदी मज़मून तारीखी मजमून नफसियाती मजमून मजहबी मजमून और फलसफिया मजमून वगैरह इस लिहाज से इन मजमून की कोई कस्म नहीं इसका मज़मून से बुनियादी फर्क ये है की इसमें हर तरह के मौजू को खुश्क और दकीक अंदाज अंदाज की शोखियाना में लिखा जाता है एक मज़मून अपने उसलूब के आलिमाना पन की वजह से भोजल हो सकता है इन में ऐसा नहीं इसका अंदाज हल्का फुल्का होता है और इसमें मुश्किल से मुश्किल और संजीदा से संजीदा जीदा बात को शौखियना अंदाज में किया जा सकता है इन शाइ का मकसद मजमून की तरह अवामनास की फिक्री तरबियत करना या उन्हें अपना हमनवा बनाना नहीं होता इसमें यही काम लामहसूस तरीके से किया जाता है नज़ीर सिद्दीकी इस बारे में कहते हैं इंशाया नाम है उस मजमून का जिसकी लंबाई एक से बीस या तीस सफे तक कुछ भी हो सकती है जिसमें किसी भी मौजू से बहस की जा सकती है जो अपने मिशन और उसलूब दोनों एतबार से शख्सी होता है जिसमें किसी तरह कहा गया इतना ही अहम है बसा ज्यादा अहम जितना क्या कहा गया जो अंदाज़ फिक्र और अंदाज़ नजर या अंदाज बयान के अतबार से गैर संजीदा यानी लाइट होता है जिसमे तंज़ु मज़ा के अनासर जाली भी होते हैं और खफी भी जिसका मकसद कारी को महसूस करना भी हो सकता है और इसे सोचने पर माइल करना भी इंशा या नगार नफ्स मज़मून में तफरी तफन्न की फिजा पैदा करके इसे संजीदा बनाने ऐसी बचाता है इसमें तंजु मज़ा पैदा करने की कोशिश करता है इंशाइन निगार का उसलूब तो मन होता है लेकिन वो अपनी गुफ्तु करने के अंदाज को गैर रस्मी बनाता है इसका अंदाज कभी कभी-कभी अहमकाना भी लगता है लेकिन उसकी तह में हिकमत नजर आती है वो अपनी मुशाहिदी कैफियत को जोक सलीम के तनाजुर में देखता है डॉक्टर सैयद मोहम्मद हसनैन का कहना है इन शाह मजमून की एक कसुम है मगर ये मजमून नहीं जिसमें मरासले की खैर वैरियत मिलती हो या रुवेदात की खुश कार्रवाई का हाल जिसमें की पुर असर रपता निगाही होती है या खाका के दिलचस्प पहलुओं की बोकलमोनी जिसमें मकाला की फिक्र बख्श बसारत होती है या सवानी की तारीखदार मन्क् नगारी जिसमे रोजामचा के मुतालिक बेरफ बयान मिलते हूँ या इदारिया का किसी उनवान पर मसल के तहत अमियाना इजहार ख्याल मरासला रवेदात रबुरताश खाका मकाला सवानी रोजनामचा और इदारिया वगैरह बिला शब्बा मजमून की मुख्तलिफ शिकलें कही जा सकती हैं, लेकिन इनमें चंद शिकलें ऐसी हैं जो मौजूद और उसलूब के बमूजब अपनी खास कता रखती हैं और उनकी अपनी कोई मखसूस सूरत है ऐसी मखसूस सूरत जिसकी तमीर या तश्की में उसूल, सलीका और फन का दखल है या दूसरे अल्फ़ाज़ में यह ऐसी हैं जिन्हें हम असनाफ अदब का मरतबा दे सकते हैं इन मजमून नुमा शिकलों में इन भी तहरीर की एक मखसूस सूरत का जिसका नसरी अदब में अपना एक सिंफी मकाम है इनशाइया को इसलिए मजमून जैसे गोल लफ मौसम करना बिल्कुल नामनासिब है मजमूना वैसी छोटी छोटे बच्चों या स्कूल के लड़कों का काम है ये शगोल अदीब के लिए हरगिज मौजून नहीं इसमें कोई शक नहीं कि इंशाया निगार एक बतौनी किस्म का आलिम होता है जिसकी अपनी एक महसूस तरंग होती है वो जरिफाना अंदाज में खुद पर भी हंसता है और दूसरों पर भी मगरब में इंशाया का बानी फ्रांस का मारूफ अदीब माइकल डी माउंटेन है उसने कुछ मौजूद पर हल्के फुलके अंदाज में खयाल अर की इस हवाले से फ्रांसिस बीकन का नाम भी लिया जाता है इसके अलावा चार्लस लेम्ब रस्किने Genia Wolf, Robert Lund, Hazlet, एडिसन स्टील और ली हंट भी मगरबी इंशाइय के अहम नाम है उर्दू में मुलावजी के यहाँ इसके असर वाजह तौर पर नजर आते हैं उर्दू का पहला इंसाइया नगार सरसैद अहमद खान को कहा जाता है उन्होंने स्टील और एडिसन की तकलीद में अपने शोरा फाक रिसाले तहजीब अख्लाक में इंशाइया नुमा मजामिन लिखे सर सैद के पेश नजर संजीदा और आलाफा मकासद थे इसलिए उनके इजहार बयान की संजीदगी और तर्ज इस्तेदलाल के सामने इन की सिंफ तंगना है कुछ मज़ामीन ऐसे है जो इन की तारीफ आरोप उतरते हैं उनमे गुजरा हुआ जमाना है उर्दू अदब की किसी शख्सियत ने अगर इस सिंफ के फरो के लिए अपनी तमाम तरतवानाइयों को मुश्तम करने की कोशिश की तो वो डॉक्टर वजीर आगा है उनकी जेर इधारत शाये होने वाले अदबी मुचल और इस सिंफ मकबूलियत अता अवराग था जिसके तवस से न जाने कितने वक्त बेदारी अता करने वाले डॉक्टर उनकी अलमियत की वजह ऐसी बहुत से नौजवान उसके गिरदे हो गए थे डॉक्टर साहिब ने मुख्तसर अरसे में इसे नौजवान नस्ल के सिन्म बना दिया उनही दिनों अदबी मुजल फनून में मशकूर होस याद के इन शाय हुए लेकिन उनमें इस शोखी और चुल बुलाहट का फैसला है जो किसी का बुनियादी जुजू है डॉक्टर वजीर आगा के साथ साथ उस दौर में डॉक्टर अनवर सदीद प्रोफेसर गुलाम जिलानी असगर महमूद शाम कामिल कादरी अकबर हमीदी बशीर सैफी, सलमान बट सलीम आगा मोहम्मद यूनस बट मोहम्मद असदुल्ला राम लाल अरशद मीर जान कश्मीरी मोहम्मद इकबाल अंजम राहत बट्टी नवाज माइल आसी करनाली के एम अशरफ इफ्तार कैसर तकी हसन खुसरोकेबाना हैदर कुरैशी अजहर अदीब, जमील आज़र, मुश्ताक कमर और अमजद तुफेल के इन शाये मंजर आम पर आए डॉक्टर बशीर सैफी ने उन्नीस सौ छियासी में इन पर तहकी मकाल लिख कर पंजाब यूनिवर्सिटी ऐसी डॉक्ट्रेट की डिग्री हासिल की डॉक्टर वजीर आगान को मुतारिफ़ करवाने की कोशिश में उसे इक्कीसवीं सदी के मुतव मकबूल तरीन सिंफ करार दिया है एक मजमून में वो लिखते हैं, रहा इनशाया तो इसमें इम्तजाज और इम्कान नस्बता बुनियादी तौर पर एक ऐसी इम्तजाजी सिंफ है जिसमे शेर का गुदाज फिक्र की जोलानी कहानी का केफ और अरिफ की नज़र बहम अमेज हो गए है मगर इस तौर नहीं के इनशाइया इन, इन मुख्तलिनासर की हासिले जमक करार पाए इंशाया असलन एक साखिया है जो अपने अनासर की हासिल जमा से कुछ ज्यादा होता है और ये कुछ ज्यादा होना एक तख्लिक अमल की देन है गौर कीजिए कि इंशाइया में जमानी उनसर, मकानी उनसर से इस तौर हम आहंग है कि स्पेस टाइम कंटिन्यूम की सूरत पैदा हो गई है दूसरे लफ्जों में इंशाइया अपने इम्तजाजी रुपये के बाइस इक्कीसवीं सदी के मिजाज ऐसी पूरी तरह हम आहंग है इसलिए इस बात के इम्कान को मुस्रद करना मुश्किल है के इनशाइया इक्कीसवीं सदी की मकबूल तरीन सिंफ अदब का दर्जा हासिल करेगा इन शाये में नसर का आहंग और शायरी की दिल नशीनी मौजूद होती है इस पर मुस्ताद ये की इंशाया निगार के पास मौजे की कोई क़ैद नहीं वो हर बेबात में बात पैदा करने का मजाज होता है इनशाया निगार किसी मखसूस मसल यह अकी ज़िंदगी का पाबंद नहीं होता इसलिए वो खुद मुख्तार और अपनी मर्जी का मालिक होता है इसलिए यह बात सच है कि इन निगार के लिए मौजू की कोई पाबंदी नहीं वो बिल्कुल आज़ाद खुद मुख्तार होता है इससे कोई रोक टोक नहीं हर जगह जा सकता है और सब कुछ कह सकता है शर्त केफ वो असर है क्योंकि बात का बतंगड़ बनाना उसका काम नहीं इसे दिल से सरोकार रखना पड़ता है दिमाग या दिमाग वालों से नहीं वो कवाही बखशता है अफकार नहीं देता वो गपशप करता है दर्श नहीं देता वो दिल बहलाता है मसला को आयीन की तबलीग नहीं करता उसका काम खुशगुफ्तारी है उसका ताहिर आजाद वह पुरफशां रहता है संजीदा बात को गैर संजीदा बना देना मामूली को गैर मामूली कर देना और गैर मामूली को मामूली बना देना इनशया निगार की नंगी नजर का अदना करिश्मा है वो पार्लियामेंट को अरहर का खेत बना सकता है और कुत्तों की नवाहे समय खराश को तरही गजले। वो स्टिपनिक को महबूबा तकवा चिकन की डोली बना सकता है और खुश नसीब लायका को जनरल डी गाउले इंशाइये के मिजाज को समझने के लिए एक इंसाइये का अकतबास मुलाजा कीजिए मैं तो सिर्फ उन चरवाहों का जिक्र करना चाहता हूँ जो मवेशियों के रेबड़ चुराते चुराते एक रोज इंसानों के रेबड़ चुराने लगते हैं तब उनकी छड़ी असा में बदल जाती है होंटो पर इसमें आजम थरकने लगता है वो इंसानी रेबड़ों को पहाड़ की चोटी पर लाकर सहरा के सीने में उतार कर या दरिया के किनारों पर बिखेर कर इस बात का इंतजार करते हैं कि ये रेबड़ अपनी कहेंगी और ये वोसत की गंदी हुई ऊन की तरह जिस्मों से उतार फेंके इंशाइये में शगुफ गी और ताजाकारी की वजह से मुसरत फक्कर और इरफान जदात की खूबियाँ नुमाया तौर तो पर देखी जा सकती हैं। कारी इन शाइा को पढ़ने ऐसी लुत्फ इनबिसात की दुनिया से अशना हो जाता है तो उसके बातें के मरल से गुजरने का मौका मिलता है वो अपने इर्द फैली दुनिया को बच्चे की हैरत अमेज निगाह से देख कर खुश हो जाता है इन शाइया मजमून की गैर रस्मी और जदीद तरीन सूरत है इसका बुनियादी मकसद पढ़ने वाले को मुसरत दबाव अता के उसकी सोच के दायरों को वसी करना है बहरहाल इंशाइया उर्दू अदब में एक खुश आइंद इजाफा है इसके मुतनाज पहलू अपनी जगह लेकिन गुजश्ता चालीस सालों में ये मौजुए बहस बनकर एक मुस्तकिल नसरी सिंफ का रूप धार चुका है इसका मुस्तबिल रोशन है